हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लोग साउंड इफेक्ट्स करने वाले हैं। सो लेट्स सी, जिस चीज़ में से आवाज़ आएगी उसकी मैं आवाज़ निकाल के दिखाऊंगा। कहाँ है, कौन सी चीज़ लूँ? लेते हैं। आया। हाँ, आओ, माइकल जैक्सन की सीढ़ी, इसकी आवाज़ निकाल के दिखाता हूँ। रुको, अच्छी से आवाज़ नहीं आ रही ना। अभी वो मैंने बंद कर दी। होगी बस वो तो। हाँ, सोती करनी थी ना। हाँ हो गई। ये है दवाइयाँ कान की। अब इसकी आवाज़, सॉरी एक मिनट रुकिए दोस्तों। हाँ दोस्तों, मेरी मम्मी प्लेट लाने के लिए कह रही थी। हाँ, ज़रूरी काम था। ये है दवाइयाँ कान की। ओके, इसकी आवाज़ देखना। अब एक और। हाँ, आवाज़ आ रही है ना। ये है मम्मी की दवाई। रुको, अच्छे से नहीं है ये ना। आगन आवाज़ निकल गई और मैं ढूंढ के लाता हूँ। हाँ वैसे तो मैं एक सामान लाने गया था आखिरी। ये एक बॉटल है कोल्ड ड्रिंक। अभी देखना। गैस निकल गई। आज के साउंड इफेक्ट्स करके मैं थक गया दोस्तों। बाय। सब्सक्राइब करना, शेयर करना, लाइक करना और बेल आइकन दबाना। कमेंट्स करके बताना मुझे और कौन सी वीडियो बनानी चाहिए। बाय बाय बाय।